आपने पक्षियों को अक्सर वी शेप में उड़ते हुए देखा होगा, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि वे ऐसा डिजाइन बनाकर ही क्यों उड़ते हैं? दरअसल जब कोई जहाज समुद्र में चलता है तो उसके पीछे का पानी नीचे की ओर दबता है और साइड का पानी ऊपर की तरफ उठता है। कुछ ऐसा ही हवा के साथ भी होता है। जब पक्षी उड़ते हैं तो उनके पीछे की हवा नीचे जाती है और पंखों के किनारों से हवा ऊपर की ओर उठती है। अब अगर कोई पक्षी सीधे आगे वाले पक्षी के पीछे उड़ जाए तो उसे ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। इसीलिए पीछे वाला पक्षी आगे वाले पक्षी के पंख के थोड़ा साइड में उड़ता है, जहां हवा पहले से ही उसे उड़ने में मदद कर रही होती है। और इसी वजह से पक्षी समय समय पर अपनी पोजीशन बदलते रहते हैं ताकि किसी एक पर ज्यादा बोझ न पड़े। इससे उनकी बहुत सारी एनर्जी बचती है, खासकर उन पक्षियों की जिन्हें लंबी दूरी तय करनी होती है। क्या तुमने कभी पक्षियों को ऐसे भी बनकर उड़ते हुए देखा है? तो कमेंट में जरूर बताना।